हेलो फ्रेंड, मैं हूं सुमित और आज हम ये बच्चों का गाड़ी है जो कि एक कार है। इसको हम रिपेयरिंग करेंगे एमसील की मदद से। तो देखिए, इसका एक तरफ का ये चक्का टूट चुका है। आप देख रहे हैं कि एक चक्का टूट चुका है, तो इसको हम एमसील की मदद से रिपेयरिंग करेंगे। सबसे पहले इसको खोल लेते हैं सावधानी से, क्योंकि ये बहुत नाजुक होता है। खोल लेना है हमें अच्छे से। अभी ये खुल जाएगा। ये खुल चुका है फ्रेंड, आप देख पा रहे हो ये गाड़ी का चक्का टूट चुका है। तो चलिए हम इसको एमसील की मदद से कैसे रिपेयरिंग करते हैं ये आप आज सीख लेते हैं। फ्रेंड, एमसील लेंगे तो आपको ऐसा 2 पाउच मिलेगा उसके अंदर। तो हमें सिंपली इसको फाड़ लेना है। फाड़ने के बाद इसमें से छोटा सा टुकड़ा निकालेंगे। ये भी ज़्यादा है हमारे लिए। एक और पाउच है, इसमें भी हमें छोटा सा टुकड़ा निकालना है। देख लेना है दोनों सेम बराबर मात्रा में हो। अब हमें फ्रेंड इन दोनों को मिलाना है, अच्छे से मिला लेना है अपने ज़रूरत के हिसाब से। अगर लगता है कि ये कम हो जाएगा तो थोड़ा सा और ले ले, अगर लगता है आपको कि ये कम है ऐसा। थोड़ा सा पानी लेंगे फ्रेंड हम, ताकि हाथ में से चिपके ना हमारा। देखिए, पानी भी ले लिया हमने। देखिए इसको किस तरह से लगाना है। तो आप देख पा रहे हैं फ्रेंड, हमने इसमें लगा दिया है। थोड़ा सा कम हो गया है, थोड़ा और ले लेंगे हम। अच्छे से मिलाना फ्रेंड, जितना अच्छे से मिलाओगे उतना अच्छा है। एमसील हमारा स्ट्रांग काम करेगा। थोड़ा सा पानी हाथ में ले लेना है ताकि एमसील हाथ में चिपके ना, और ये घुमा के चिपका दें। तो ये हमारा कार का पहिया रिपेयरिंग हो चुका है। फ्रेंड, इसे सूखने के लिए हमें टाइम देना होगा, उसके बाद ही इसका उपयोग कीजिएगा आप। कम से कम 2 से 3 घंटा लेगा ये, उसके बाद बहुत ही मजबूत हो जाएगा। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।